ये एक प्रेम कहानी है कालू कवा और संद्री कवी की चलिए देखते हैं गुड़गुडवन जंगल में संद्री नाम की कवी अपने परिवार के साथ रहा करती थी और कालू नाम का कवा भी कुछी दूरी पर संद्रवन जंगल में रहा करता था गुड़गुडवन की चंगल वाले और संद्रवन की चंगल वालों का कुछ ताल मेल कुछ ठीक नहीं था इसलिए सुन्दरी का बाबा खड़कनात सुन्दरी को सुन्दरवन के जंगल की ओर भटकने तक नहीं देता था सुन्दरी तुम कहा जा रही हो मैं अपने सहेदियों के साथ बाहर घूमने जा रही हूँ बाबा सुन्दरी सुन्दरवन जंगल की ओर मत जाना और शाम होने से पहले ही घर लोटकर आ जाना फीक है बाबा ऐसा कहकर सुन्दरी करवी वहां से अपने सहेली गोरी करवी के घर निकल पड़ती है गोरी तो तयार हो गई हाँ सुन्दरी मैं तयार हो गई वा गोरी, तू कितनी सुन्दर सजधज के तयार हुई है, मुझे तो मेरे बाबा सजने ही नहीं देते तू उदास मत हो सुन्दरी, जब तेरी शादी हो जाएगी, तो तेरा पती तुझे सजने सवरने जरूर देगा तेरे बाबा डरते है संद्री अगर तू सजधज कर बहार निकली तो कोई आवार कव्वा पटा कर भगा ले गया तो इसलिए तो तुझे तेरे बाबा सजधजने के लिए मना करते हैं गोरी अब बाते छोड़ चल आज हमारे जंगल से बहार जाकर दूसरे जंगल घूमाते हैं ठीक है संद्री तो फिर आज दूसरे जंगल घूमाते हैं फिर गोरी और संद्री कव्वी उरते उरते जंगल के बहार चले जाते हैं संदरी जंगल के बहार तो आगये चल इस बार संदरवन जंगल चलते हैं सुना है उस जंगल में संदर संदर कवे है अगर कोई संदर कववा मुझे दिख जाए तो मैं उसे पटाकर उसे शादी करके यहीं बस जाओंगी संदरी नहीं नहीं गोरी मेरे बाबा ने इस जंगल में जाने से मना किया है अगर बाबा ने जाने से मना किया है तो जरूर ए जंगल हमारे दुश्मनों का होगा चलो यहां से गोरी अगर बाबा को पता चल गया तो वो बहुत गुस्णा हो जाएंगे अरे पगली तेरे बाबा को कौन बताएगा कि हम सुन्दरवन जंगल गए थे अब जल्दी से चल नहीं गोरी अगर अंदर खत्रा हुआ तो तुझे गह जाना है तो तुझा मैं तो चली सुन्दरवन जंगल बाई बाई अरे ये तो अकेली जा रही है गोरी रुको मैं भी आती हो फिर वो दोनों सुंदरवन जंगल की वोर उड़ते हैं देख सुंदरी कितना हराबरा है ये जंगल और कितना सुंदर भी है मन करता है यही पर अपना घर बना लो और यही बस जाओ सच कहाता गोरी तोने ए जंगल सच में बहुत सुंदर है सुंदरी मैंने सुना है यहां के कवे और कविया भूत काले काले और सुंदर होते हैं वो देख वो देख सुंदरी वहां एक कवा है देख कितना काला है अगर मैं शादी करूँगी तो इसी जंगल के कवे के साथ ही करूँगी सुन्दरी गोरी सपने देखना बंद कर और चली अहां से देख शाम होने वाली है और कुछ देर घूमते हैं न सुन्दरी चल उस तरफ जाते हैं गोरी मेरी बात तो सुन गोरी कवी सुन्द्री कवी की कोई बात मानने को तयारी नहीं थी वो तो बस उस जंगल में घुमे जा रही थी फिर अचानक सुन्द्री को चकर आने लग जाती है सुन्द्री कवी गोरी से कहती है गोरी मुझे चकर आ रहा है मैं और उड नहीं पाऊंगी गोरी गोरी तू इस पेड़ के डाली पर बैट जा सुन्द्री मैं तेरे लिए पानी लेकर आती हूँ ऐसा कहकर गोरी कवी वहां से चली जाती है अरी इस गाव में तालाब कहा है मुझे तो कहीं पर भी नजर नहीं आ रहा तालाब तो नहीं मिला कुवा धूंडती हूँ कुवा गोरी कवी पानी के खोज में रास्ता बटक जाती है अरी मुझे तो पानी नहीं मिला पानी को धूंडते धूंडते मैं इस जंगल में कुम हो गई हूँ नजानी सुन्दरी को किस डाली पर बिटाया था मैंने इस तरफ जाकर देखती हो शायद इस दिशा में सुन्दरी मिल जाए बेचारी कोरी कवी उस जंगल में उड़े जा रही थी मगर उसे सुन्दरी कहीं भी नहीं मिल रही थी अरे शाम होने वाली है अब मैं क्या करू सुंद्री को कहा धोंडो कहीं सुंद्री को जानमर उठा कर तो नहीं ले गया नहीं नहीं गोरी शुब शुब बोल तेरी सहली है वो सुंद्री थोड़ा धोंड ले गोरी गोरी कवी फिर से उड़ती है अरे ये तो जंगल से बहार जाने का रास्ता मिल गया अगर मैं सुन्दरी को धोंडने फिर से अंदर चली गई तो मैं गुम हो जाओंगी अंधेरा भी होने वाला है घर चली जाती हो कल आकर सुन्दरी को फिर से धोंड लूँगी अगर सुंद्री के बाबा पूछेंगे तो फिर मैं उन्हें क्या जवाब दोगे अगर वो मुझे पूछेंगे तो मैं उन्हें सच सच बता दोगे ऐसा सोचकर घोरी कवी उस जंगर से अपने जंगल की ओर उड़ जाती है दूसरी तरफ सुन्द्री कवी जो वही पर एक डाली पर बेहोश पड़ी हुई थी उसी जंगल में एक कालू नाम का कववा रहा करता था कालू कवी की नजर सुन्द्री कवी पर पड़ जाती है अरे यहाँ पर तो कोई बेहोश ओकर पड़ा है ना जाने कौन होगा इसे तो कोई जान और खा जाएगा इसे मैं अपने घर ले जाता हूँ ऐसा सोचकर कालू कहवा संद्री करवी को अपने घर ले जाता है संद्री करवी पूरी रात सोती रही और अगली सुबह भी हो जाती है संद्री करवी जोर जोर से पुकारने लग जाती है गुड मॉर्निंग बाबा, गुड मॉर्निंग भैया, मा आज मुझे नास्टे में पानी पुरी खानी है संद्री करवी की बाते सुनकर कालू करवा चौक जाता है अरे लगता है ये करवी पागल है, कहीं पागल खाने से भाग कर तो नहीं आ गई है ये करवी मैं उल्लू का पट्टा, ये पागल करवी को अपने घर ले आ गया फिर संद्री करवी अपने आखे खोलती है, आखे खोलते ही संद्री करवी चीक ने लगताती है संद्री करवी की चीक देखकर कालू करवा चौक जाता है और मन ही मन सोचता है इसे तो सुबह सुबह ही पागल के दोरे पड़ रहे है अब मैं क्या करू राम तुम कौन हो और मैं यहां कैसे आई मेरी सहली गोरी कहा है अरे ये कभी तो बात कर रही है इसका मतलब ये कभी पागल नहीं है अरे बाबा अभी जान में जाना गई मेरी मैं तो डर ही गया था क्या तुम बहरे हो मैं तुम से क्या पूछ रही हो उसका जवाब दो जी आपने मुझे कुछ कहा मैं यहां कैसे आई और मेरी सहली गोरी कवी कहा है आप तो एक डाली पर बियो शोकर पड़े थे और मैंने अपने घर आपको लेकर आ गया क्योंकि हमारे जंगल में रात को जंगली जानवर घुमते रहते है कही आपको खाना जाए इसलिए मैंने आपको हमारे घर ले आ गया और मेरी सहली गोरी कवी कहा है क्या किया है तो ने उसके साथ तुम्हारी सहली गोरी को मैं नहीं जानता और आप उस गाले पर अकेली थी अगर मैं आपको मेरे गर नहीं लाता तो शायद तुम किसी जंगली जानरों का शिकार हो जाती ना जाने मेरी सहली गोरी करवी किस हालत में होगी दूसरी तरफ गोरी करवी जो अपने घर में आराम से सो रही थी फिर गोरी करवी के घर खड़कना ताते हैं गोरी मेरी बेटी सुन्दरी कहा है रात को घर क्यों नहीं आई वो वो अंकल जी तुमारे घर में तो सुन्दरी नहीं है तो फिर सुन्दरी कहा है वो अंकर जी हम नाकल सुन्दरवन जंगल गए थे फिर वहा संदरी बेहोश हो गई और मैं संदरी के लिए पानी लाने गई थी और रास्ता भटक गई मगर राठ हो चुकी थी अंकर जी इसलिए मैं घर अकेली वापस आ गई मगर अंकर जी मैंने संदरी को बहुत धोंडा मगर वो मुझे नहीं मिले इसलिए मैं घर वापस आ गई अंकल जी मुझे तो लगता है शायद सुन्दरी को कोई जानवर खा लिया होगा खामोश गोरी आइंदा मेरी बेटी के बारे में ऐसा सोचा तो मैं तुझे जान से मार डालूगा मेरी बेटी को कुछ नहीं होगा तुम दोनों कौन से जंगल को गए थे बोलो गोरी हमी माफ करतीजी अंकल हम सुन्दरवन जंगल गए थे गोरी तुने हमारे दुश्मनों के जंगल में मेरी बेटी को छोड़ कर आ गई वहां के पक्षिया बहुत जालिम है अभी तक तो मेरी बेटी को मार भी दिया होगा कालिया कालिया नीचे आओ क्या हुआ पिताजी आप इतने गुस्से में क्यों हो कालिया तेरी बहन याने की सुन्दरी हमारे दुश्मनों के कबजे में है सुन्दरी सुन्दरवन जंगल में है अप चिंता मत कीजे, मैं सुन्दरवन जंगल जाओंगा, और मेरी भेन को लेकर आओंगा, जो भी होगा देखा जाएगा मेरी भेन के लिए मैं मेरी जान की बाजी लगा दूँगा कालिया तुमारा गर्म खून है तुम जोश में होश को जाओगे तुम कही पर भी नहीं जाओगे सुन्दरवन जंगल मैं जाओँगा सुन्दरी को पूरा दिमाग लगा कर लेकर आना होगा अगर हम सुन्दरवन जंगल जाकर जगड़ा करेंगे तो बात बिगड़ सकती है कालिया और हमारे सुन्दरी को भी खत्रा हो सकता है पूरा दिमाग का इस्तमाल करना होगा मैं जाओंगा सुन्दरवन जंगल, तुम घर पर ही रहे ना, कही पर भी मत जाना मगर पपा मेरी बात तो सुनिये, आपकी उमर हो गई है कालिया, दिमाग के सामने अच्चे अच्चे पेलवान मुरगा बन जाते है सुन्दरवन जंगलवालों के पास दिमाग नहीं है मैं बचपन से जानता हूँ सुन्दरवन जंगलवालों को वो सिर्फ गुसा करना जानते है उनके पास दिमाग नहीं है ठीक है पपा, जैसी आपकी मर्जी जरा साउधाने से कीजे काम कालिया तुम मेरे बारे में नहीं जानते हो मैं अच्छे अच्छे पेलवानों को पानी पिला चुका हूँ बस तुम इतना जांगलो कालिया तुम गर पर ही रहना कही पर भी मत जाना तूसरी तरफ संद्री कहवी और कालो कवा बाते कर रहे थे रोना बंद करो अव तुमारा नाम बोलो मैं तुम्हे तुमारे जंगल छोड़ कर आऊंगा मैं तुम्हे नाम बताओ तुम क्या मेरे चाचा के बेटे हो जो मैं तुम्हे मेरा नाम बताओ चलो जाओ यहां से अरे बाबा मैं तुम्हें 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 मगर मेरे जंगल का नाम बताऊंगी मेरे जंगल का नाम है गुडगुड जंगल कालू का वाद जंगल का नाम सुनते ही हक्का बक्का हो जाता है और मन ही मन सोचता है कालू तुने मुसिबत को अपने घर ले आ गया है गुड़ गुड़ जंगल तो हमारे दुश्मनों का जंगल है कालू तो अब नहीं बचेगा आज तो तेरी मोत पक्की हो गई है क्या करेगा कालू तू तो फस गया कालू फस गया नहीं पूरा अटक गया कालू ए भगवान, कैसी गलती कर बेटा मैं, कुछ तो दिमाग लगाना होगा अबी क्या सूच रहे हो कवे, हमारी जंगल का नाम सुन कर डर गए कवे डरूंगा नहीं तो क्या करूंगा, तुम हमारे दुश्मनों के जंगल वाली हो तुम्हें फना देने के जुरू में हमारे जंगल वाले मुझे मार डालेंगे एक सुन्दर सी कहावत है, सुनाता हूँ सुनो कुछ लोग अपने पैरों पर कुडाली मार लेते है, मैंने तो अपने हातों से अपने पैर पर कुडाली मार लिया है वाँ वाँ एकवाँ तो अच्छा डायलोग बोल लेता है तुम क्या जानो इस जंगलवालों को हमारे जंगलवाले फूल को भी तलवार से काड़ते है उसी तलवार से आज मेरे जान जाने वाली है वो भी तुमारी वज़े से कालु कवे की बाती सुनकर सुन्द्री कवी मन ही मन सोचती है अरे एक ववा तो बहुत अच्छा है मैं दुश्मन के जंगल वाली हो जानते हुए भी मुझे कुछ नहीं कर रहा है लगता है एक ववा एक अच्छा कववा है सच कह रही थी गोरी इस जंगल के कवे काले काले है लेकिन इनका मन बहुत गोरा है दुश्मनों को भी अच्छे से बात करते हैं ये जंगल वाले ये काला कववा तो मेरे मन को भागया अरे तुमकी सोच में पढ़ गए चलो मैं तुमें कैसे भी करके तुमारे जंगल छोड़ कर आता हूँ तभी उसी वक्त सुंदर्वन का सरपज कालू के घर आता है कालू सुना है कि तुने हमारे दुश्मनों के जंगल की एक कवे को तुमारे घर में फना दिया है क्या ये बात सच है कालू हाँ हाँ सर्पन जी मुझसे गलती हो गई है और बहुत बड़ी गलती हो गई है इसी कवी को मैंने एक रात अपने घर में फना दिया है लेकिन सर्पन जी ये कवी कल शाम को मुझे एक डाली पर बेहोश पड़ी मिली मैंने सोचा कि इसे हमारे घर ले आकर अगले जी इसे उस गुड जंगल वाली है कोई बात नहीं कालू तुमने आज बहुत अच्छा काम किया है क्यूंकि तुम एक कवे होने के नाति दूसरे कवों के बारे में सोचा है मैं तुमारी सोच की दाद देता हूं सुनो कवी मैं जानता हूं कि तुम खड़कनात की बेटी हो क्या क्या खड़कनात की बेटी अरे मैंने कुलाडी अपने पेर पर नहीं मारी है खुद अपने गर्दम पर ही मार ली है खड़कनात जी मुझे नहीं छोडेंगे मुझे मार डालेंगे सर्पन जी मुझे बचाए सर्पन जी मुझे बचाए कालू तुम चिंता मत करो मैं तु सुन्दरी हमारे जंगल के कुछ नियम है अगर कोई कववा किसी कववी को मुसीबस से बचाता है तो उस कववे को उस कववी के संग शादी कर लेनी होती है यही है हमारे जंगल का कानून क्या तुम इस कववे के संग शादी करने के लिए तैयार हो तभी सुन्दरी कववी म संद्री ये अच्छा मौका है इतना अच्छा कववा तुझे दोड़ने से भी नहीं मिलेगा संद्री इस मौके को मत छोड़ना संद्री देख संद्री कितना काला है ये कववा और दिल का भी अच्छा है पूरी रात तुने इसके संग गोजारी लेकिन ये कववा तुझे छ शादी कर ले, हाँ सरपंच जी, मैं इस कहवे के साथ शादी करने के लिए तयार हूँ, तुम पागल हो गई हो, तुमारे पिता जी का नाम खड़कनात जी है, मैं नहीं करूंगा तुमसे शादी, मुझे मरना नहीं है, मुझे जीना है, जीना, सरपंच जी, मैं बकरा बनने के लिए तयार नहीं हूँ, मुझे जीना है, सरपंच जी, मुझे जीना है, जीना, मुझे मौत के कुवे में मत ढखे लिए, मैं आपके पैर पढ़ता हूँ, सरपंच जी, मुझे जीने दीजे, मुझे जीने दीजे, सरपंच जी आपके जंगल का कववा तो मुझसे शादी करने के लिए डर रहा है कालू तु शादी करेगा, अभी इसी वक्त करेगा सुनदर्वन के सरपंच जी कालू कववा और सुन्दरी कववी की शादी करवा देते हैं फिर उसी वक्त खडकनात आ जाता है रोको ये शादी ये शादी नहीं हो सकती आईए आईए खड़कनात जी हमारे कालू कव्वे के शादी में आपका स्वागत है भाड में जाए ये शादी मैं इस शादी को नहीं मानता हूं मैं मेरी बेटी को लेकर मेरे जंगल चला जाता हूं खड़कनाच जी थोड़ा थंडे दिमाग से सोचिए अगर तुमारी बेटी की शादी की खबर तुमारे जंगल में फैल गए तो तुमारी बहुत बदनामी हो जाएगी सोच लिजे खड़कनाच जी तभी खड़कनाच मन ही मन सोचता है ये सर्पंज थो ठीक है रहा है लेकिन मेरी बेटी को मैं कैसे भी करके इस जंगल से लेकर जाना चाता हूँ मुझे तो सुन्जरी की शादी हमारे जंगल के कवे के साथ करानी है इस सर्पन जी को कैसे भी समझा बुजा कर सुन्जरी को अपने जंगल ले जाता हूँ तब का तब देख लेंगे क्या होता है ठीक है सर्पन जी आपकी बात मुझे समझ में आ गई लेकिन हमारे जंगल के कुछ नियम है हमारी बेटी को हमारे जंगल से विदा करना होता है इसलिए सुन्जरी को और सुन्जरी के पती को हमारे संग भेज दीजे हम डोल और बाराती से हमारे बेटी को विदा करेंगे आपका जंगल देखता ही रहे जाएगा ऐसी शादी करेंगे हम हम पर विश्वास रखिये सर्पन जी हम आपको धोका नहीं देंगे खड़कनात जी आपकी बात पर मैं विश्वास करता हूं और हमारे जंगल की भव को आपके साथ बेजता हूं आप हमारा विश्वास मत तोड़िये ले जाए आपकी बेटिया उद्दामात को फिर खड़कनात कालू करवास संद्री करवी उड़ते उड़ते गुड़ गुड़ जंगल पहुच जाते हैं गुड़ गुड़ जंगल आते ही खड़कनात के तेवर बदल जाते हैं संद्री बेटा तुम अहीं रुको मैं घर जाकर सारी तयारी करेके लोड कर आता हूँ तब तक तुम दोनों इसी डाले पर बेटे रहो तभी खड़कनात उड़ते उड़ते घर पहुच जाता है कालिया हतियार निकालो दुश्मन हमारे जंगल में आ चुका है जंगल के सारे पक्षियों को इकटा करो जाओ थोड़ी देर में जंगल के सारे पक्षिया इकटे हो जाते हैं और कालिया खड़कनात भी आ जाते हैं पिता जी पिता जी आप क्या कर रहे हो आपने तो कहा था कि मेरी विदाई करोगे दोली बारात मगाओगे और सुन्दर्वन जंगल भेजोगे लेकिन आप तो बदल गए पिताजी सारी पक्षियों को इखटा करके मेरे पती कालू कवे को मारना चाहते हो सुन्दरी हम इस कालू कवे को हमारा जंगल का दामाद मानने से इनकार करते है ये हमारे जंगल के नियम के विरुद है नहीं पिताजी आप ऐसा मत कीजिए मैं कालू कवे के बिना नहीं जी सकती अगर कालू कवे को कुछ हो गया तो मैं मर जाओंगी पिताजी मैं मर जाओंगी ठीक है सुन्दरी हम कालू कवे को छोड़ देंगे लेकिन कालू कववे को हमारी कुछ शर्टे माननी पड़ेगी हा पिता जी कालू कववा आपकी हर शर्ट मानने के लिए तयार है हा बोलो कालू हा बोलो ठीक है सुद्री मैं तुमारी बात मानता हूँ और तुमारे पिता जी की हर शर्ट मानता हूँ खड़कनात जी आपकी हर सर्थ मानने के लिए मैं तयार हूँ बोलिए आपकी क्या शर्त है हम जो भी बोलेंगे तुम्हें वो बाते माननी होंगी कालू बोलो, गुड़ गुड़ जंगल जिन्दाबाद, बोलो, गुड़ जंगल के पक्षियां जिन्दाबाद, बोलो, खड़कनात जिन्दाबाद, बोलो, सुन्दर्वन जंगल मुर्दाबाद, खड़कनात जी, सुन्दर्वन जिन्दाबाद है, जिन्दाबाद रहेगा, और ह हमेशा जिन्दाबाद ही रहेगा कालू कवे तुमारी इतनी हिम्मत की तुम हमारे सामने ही सुन्दरवन जंगल जिन्दाबाद कहते हो कालू तुम्हारे जबान भोच चलने लगी है ये मत भूलो कि तुम हमारे जंगल में खड़े हो और हम चाहे तो तुम्हें अभी इसी वक्त मार डाल सकते है किसे मारने की बात कर रहे हो, खड़कनाद जी हम हमारे जंगल के लिए अपने जान हस्ते हस्ते कुर्बान कर देंगे कालू, तुम्हें सुंदरी चाहिए तो तुम्हें सुंदर वन जंगल मूरदाबाद बोलना ही होगा खडकनात जी, हमारा जंगल जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा और सुंदरी को तो मैं यहांसे लेकर ही जाऊंगा अगर तुम्हारे जंगल में कोई पक्षी या कोई पंची या कोई गिद अपना मा का दूद पिया हो तो मेरे सामने आए मुझे रोक के दिखाए सुन्द्री तुमने असली कवेशे शादी की है मैं तुम्हें यहां से लेकर अपने जंगल जाओंगा तुम चिंता मत करो सुन्द्री जो भी मेरे सामने आएगा उसे काट कर तुम्हें यहां से लेकर जाओंगा कालू मुझे बहुत डर लग रहा है मेरे पिताजी और मेरे भाई तुम्हें नहीं छोडेंगे कालू नहीं छोडेंगे जल्दी चलो कालू यहां से भाग चलते हैं कालिया तुझे क्या साम सुग गया है मार इस कालू कवे को अगर तुने इसे नहीं मारा तो मैं तुझे ही मार दूँगा तभी कालिया एक दंडे से कालू कवे को मारने जाता है कालिया को दंडे से मारते आते हुए दिख कालू कवा वही पर रखा हुआ हैंग पमपुटा लेता है और कालिया को मार देता है खड़कनात जी अब भी समय है मैं मासुम पक्षियों की जान नहीं लेना चाता हूँ मुझे हाथे जाने दीजे और मेरी पत्नी सुंद्री को भी मेरे संग जाने दीजे खड़कनात जी वरना इहाँ पक्षियों की लाशे बिच जाएंगे मैं सुंदर्वन जंगल का कवा हूँ सोच लो खड़कनात जी अब भी समय है कालू कवे आज आर्या पार की लडाई होकर ही रहेगी पक्षियों मार दो इस कालू कवे को तभी कालू कवा और खड़कनात जी के पक्षियों के बीच जंग छेर जाती है कालू कवा एक एक पक्षियों को पकड़ पकड़ कर मारने लग जाता है सारे पक्षियों को मारकर कालू कवा खडकनाच जी से कहता है खड़कनाच जी, अब भी कोई बचा हो तो उसे भी भेज दीजे, मार डलूँगा उस पक्षी को भी, भेजिए खड़कनाच जी, भेजिए, सब पक्षियों को मार कर सुन्दरी को यहां से ले कर जाओंगा, मैं अपने जंगल सुन्दर वन जंगल कालू बस करो, कालू बस करो, और कितने पक्षियों को मार डालोगे, हमारे जंगल के पक्षियां, तुम्हारे गुसे को देकर, जंगल छोड़कर भाग गए है कालू, अब बस करो, कालू बस करो तभी खड़कनत वहां से भाग जाता है देखो सुंद्री, तुमारे पिताजी बुजदिलों की फोस बना कर इतना अपड रहे है और वो भी बुजदिलों की तरफ भाग कर चले गए नहीं कालू, मेरे पिताजी बुजदिल नहीं है वो आएंगे, अपना गुसा निकालेंगे तुम्हें नहीं छोडेंगे कालू, हम इस जंगल को छोड़कर तुम्हारे जंगल चले जाएंगे चलो कालू, चलो सुंद्री कवी और कालू कवा, उर्ते उर्ते अपने जंगल जा रहे थे कालू वो देखो मेरे पिताजी आ रहे है अपने हेलिकॉप्टर में उस हेलिकॉप्टर में गोला बारूद है वो हमें मार डालेंगे कालू मार डालेंगे सुन्द्री तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें सही सलामत अपने जंगल लेकर जाओंगा, ये मेरा वादा रहा तुमसे लेकिन खड़कनाची सुन्द्री और कालो के उपर बम ठेकने लग जाते हैं, इससे सुन्द्री कर भी घायल हो जाती है सुन्द्री सुन्द्री तुम मुझे इस तरह से छोड़कर नहीं जा सकती सुन्द्री उटो सुन्द्री उटो तभी खड़कनाची अपने हिलिकॉप्टर को नीचे उतारते हैं, और देखते हैं कि उनकी पंबारी की वज़े से उनकी बेटी घायल हो चीकी है सुन्द्री, सुन्द्री बेटा, मुझे माफ कर दो सुन्द्री, मुझे बहुत बड़ी गलती हो गई मैं गुस्से में आकर मेरी बेटी के उपर ही बम गिरा दिये, मुझे माफ कर दो सुन्द्री, मुझे माफ कर दो खड़कना जी आपने ये क्या कर दिया खुद की बेटी के उपर ही बब गिरा दिये आपकी बेटी मरने वाली है खड़कना जी मरने वाली है तब ही संद्री करवी को होशा जाता है पिता जी पिता जी आपने ये क्या कर दिया आपने मुझे पर बंब गिरा दिया मेरी हालत खराब हो गई है पिताजी अब मैं नहीं बचने वाली आपकी दुश्मनी की वज़े से मेरी जान जा रही है पिताजी आपको क्या मिला पिताजी इतने सारी पक्षियों की जान लेकर अब तो आप खुश है ना सुदर जाए पिताजी सुदर जाए सुदर्वन जंगल वाले बहुत अच्छे हैं पिताजी पिताजी कालू सुदरी इतनी सारी बाते पिताजी को कहकर मर जाती है सुदरी सुदरी लवटाओ सुदरी मेरे प्यारी सुद्री लवटाओ तुमारे भी नम कैसे जिऊंगा सुद्री सुद्री देखा ना खड़कनाजी आपकी हट की वज़े से आपकी घमंड की वज़े से आपस की लडाई की वज़े से आपकी बेटी की जान आपने गवादी है खड़कनाजी अब तो आपको समझ आ गया होगा ना खड़कनाज जी आपस की लड़ाय से कुछ नहीं मिलता है सब बरबाद हो जाता है खड़कनाज जी गुसा थूग दीजे इस गुसे ने इतने सारे पक्षियों की जान ली है अब भी समय है खड़कनाज जी सुदर जाईए वरना इसी त कालू मेरी हट की वज़त से मेरी घमड की वज़त से मेरी गुसे की वज़त से मेरी जंगल की शान और बान की वज़त से आज मैंने जंगल के पक्षियों को खो दिया है कालू खो दिया है और मेरी प्यारी बेटी सुन्जी को भी मैंने खो दिया है कालू खो दिया है सब मेर मुझे मार दो कालू मुझे मार दो मैं इसी लायक हूं कालू मैं इसी लायक हूं खड़कनाजी मारने वाला मैं कौन होता हूँ उपर वाला सब देखता रहता है और सब को सजा देता रहता है आपको सजा आपकी बेटी के रूप में मिला है इतना कहकर कालू कवा रोते रोते अपने जंगल वापस चला जाता है